इस वक्त हम लोग राम झूला पर हैं और इसका नाम झूला इसलिए है क्योंकि ये झूले की तरह हिलता है। ये जो व्यू हम लोग देख रहे हैं इस टाइम, ये छोटी छोटी गायें देखो। सबसे पहले मोबाइल गिर जाए तो तुम्हें हम गिराए देते। ले दिव्यांशु भाई दो साथ वाले निकल चुके हैं। बहुत ही भयंकर, बहुत ही आकर्षक व्यू है। आगे बढ़ते हैं।